बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मी फ्रॉम अनमोल किचन। हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो व्यूवर्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही एक अमेजिंग सी जो रेसिपी है वो शेयर करने जा रही हूँ। मैं बनाने सिखाऊंगी आपको कफ कैंडीज़। हाउ वी कैन मेक कफ कैंडीज़ एट होम। सर्दियों का हो चुका है आगाज़ और हर सुबह बच्चों में बड़ों में खांसी के बहुत से मसाइल चल रहे हैं। तो ये इस रेमेडी को हम घर पे बना के यूज़ करेंगे और फिर घर पे हम इंशाल्लाह कफ़ का इलाज भी करेंगे। तो बिल्कुल घर पे मौजूद जो चीज़ें हैं हमारे किचन में, वही तमाम चीज़ें हम इस्तेमाल करके बहुत ही डिफरेंट तरीके से हम इन कैंडीज़ को रेडी करेंगे। तो चलें हम इनको बनाना स्टार्ट करते हैं। साथ ही साथ मैं आपके साथ ये सारे इंग्रेडिएंट्स शेयर कर दूँगी। तो चलें हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है। सबसे पहले इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी 1 कप शुगर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये गई इसके अंदर। साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी बिल्कुल थोड़ा सा पानी, 1/4 कप, इतना सा पानी इसमें ऐड करूंगी। साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी 1 टीस्पून इलायची पाउडर। इलायची जो है ये गले को साफ़ रखती है, कफ का बहुत अच्छा इलाज है ये। और ये मैं इसमें ऐड करूंगी 1 टीस्पून सौंफ का पाउडर। और साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी 1 टीस्पून मुलैठी पाउडर। मुलैठी जो है वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है कफ़ के लिए। वैसे भी रूटीन में अगर आपको कभी कफ़ आए तो अगर आप मुलैठी का एक टुकड़ा अगर आप अपने मुंह में रख लेंगे तो काफ़ी अफाका हो जाता है उसके साथ भी। तो इसके साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी 2 टेबलस्पून हनी। 2 टेबलस्पून हनी इसमें ऐड कर देंगे। हनी ऐड करने के बाद इसके फ्लेम को मैं कर दूंगी ऑन। चलें जी, इसके फ्लेम को ऑन कर देते हैं और इसको मैंने मुसलसल साथ ही साथ स्टेयर करते रहना है। और शुगर को हमने कैरामल होने तक पकाना है। शुगर हमारी जो है वो यहाँ पे अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अभी हम इसका वेट करेंगे जब तक ये अच्छे से चिपचिपी सी नहीं हो जाती। जब ये चिपचिपी होगी तो तब हम इसको जो फ्लेम है इसका वो ऑफ़ करेंगे। शुगर हमारी यहाँ पे रेडी है, डन है ये। इसको मैंने इस तरीके से चेक किया है। आप भी उंगली लगा के इसको चेक कर लें। इस तरीके से ये चिपचिपी सी हो जाती है, हाथ चिपक जाता है आपस में जब ये रेडी होती है। तो फ्लेम को मैं बंद कर देती हूँ वहाँ पे और इसको थोड़ा सा नॉर्मल होने देती हैं, अभी थोड़ा सा ठंडा करके फिर हम नेक्स्ट इसका प्रोसेस करेंगे। तो फ्लेम को कर देती हूँ मैं ऑफ़। यहाँ पे थोड़ी सी नॉर्मल हो चुकी है ये जो शुगर है हमारी, जो बहुत ज़्यादा गर्म थी थोड़ी सी नॉर्मल हो गई है। अभी हमने क्या करना है, इस तरह का हमने एक हार्ड सा बैग ले लेना है। कोई भी हार्ड सा बैग आपके पास हो, ये शॉपर नमा, तो आप इसको ले लें। अब इसको हमने क्या करना है कि इसके अंदर जो हमने रेडी की है शुगर उसको डालेंगे। ये इस तरह से हमने बैग के अंदर डाल लिया एक साइड पे। ये पूरा जो है हम इसके अंदर डाल देंगे मिक्सचर। इसको बैग के अंदर हमने डाल के कैंची की मदद से इसकी नोक को हल्का सा कट कर लेंगे। मामूली सा बिल्कुल। और ये डिश जो है हमारे पास, इसको हम आप चाहें तो इसको ऑयल के साथ ग्रीस कर लें
वरना पिसी हुई शुगर के साथ आप इसको डस्ट कर लें। मैं पिसी शुगर के साथ इसको डस्ट कर रही हूँ। और अब हम क्या करेंगे कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नॉर्मल साइज़ की जो कैंडीज़ हैं उनको बना लेंगे इस तरीके से। इस तरीके से जल्दी जल्दी हम जो इसको कैंडीज़ की शक्ल दे देंगे। तो ये देख सकते हैं आप किस तरह से जो हमारी कैंडीज़ है वो बन के रेडी हुई हैं। इसी तरह से मैं अलग से दूसरा बैच भी बना लूँगी। तो अभी फ़िलहाल इनको थोड़ी देर स्टे देते हैं, फिर उसके बाद इसको हम निकालेंगे। और अभी इसके ऊपर मैं थोड़ी देर हल्की हल्की सी शुगर डस्ट कर देती हूँ अगेन, ताकि ये देखने में भी खूबसूरत लगें। पिसी हुई शुगर जो है उसके ऊपर मैं मज़ीद डस्ट कर देती हूँ और इनको थोड़ा टाइम हम स्टे देंगे अभी। तो कैंडीज़ यहाँ पे हमारी सेट हो चुकी हैं, ये ठंडी होके जो है वो रेडी हैं बिल्कुल। तो अभी मैं इसको चेक कर लेती हूँ आपके सामने। ये देखिए इस तरीके से आप इनको बिल्कुल हल्के हाथ से उखाड़ेंगे तो ये सारी की सारी उखड़ जाएंगी इस तरीके से। तो देखा आपने किस तरह से हमारी बिल्कुल ज़बरदस्त सी कफ़ कैंडीज़ जो हैं वो झटपट बन के रेडी हो चुकी हैं। इससे पहले मैं अपने चैनल पे कफ़ टी भी बना चुकी हूँ, वो भी बहुत ही अमेजिंग है, उसका भी रिज़ल्ट बहुत अच्छा है, आप उसको भी देख सकते हैं। तो ये देखिए हमारी बहुत ही ज़बरदस्त कफ़ कैंडीज़ जो हैं वो बन के हो चुकी हैं रेडी। अभी हम इसको सेव कर लेंगे किसी कंटेनर में, आप किसी जार में, किसी डिब्बे में आप इसको सेव कर सकते हैं। तो ये देखें इस तरीके से हम अपनी कैंडीज़ को इनके अंदर सेव करेंगे। जब आपको ज़रूरत पड़े आप इसको निकाल के खाएं, बच्चों को दें। आप इनको गर्म पानी में डाल के भी यूज़ कर सकते हैं। 1 कप गर्म पानी लें, उसके अंदर 2 कैंडीज़ डालें, चाय के अंदर डाल के पी सकते हैं, एज़ यू विश एज़ यू लाइक। तो रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें। अनमोल किचन से मुझे दीजिए इजाज़त, एक नई रेसिपी के साथ फिर हाज़िर होंगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।